Hello everyone. Like you to introduce yourselves in the comment section. Hello. Hello, my name is Kanya Jain and I'm from Delhi. So good evening. Good evening, everyone. So, good evening everyone and a very happy new year. Today's event, as you know, is hosted by Ashman Foundation. Ashman Foundation is an organization which works for the underprivileged. It is currently the only NGO working for the women empowerment by assisting them from the single income family widows. Ashman Foundation also creates an impact on the women and children. It helps them by making education a right, which is a necessity. Today's event is on self-defense. Our speaker for today is Ms. Richa Gore, founder of Global Institute of Self-Defense and Martial Arts. She is also a brand ambassador. She is an international martial arts instructor. She gives self-defense training to women and girls of the nation. I would like to welcome Ms. Richa Gore and would like her to teach us on self-defense. Wish you all a very happy new year. Hello, ma'am. Hello, how are you? I'm nice, ma'am. How are you doing? I'm also good. First of all, I want to congratulate you and your team for taking this wonderful initiative, because although there are many NGOs in this country who are hardly 10 or 20% are working on a ground level, that too for underprivileged students. So this is really a very great initiative taken by you and your team. I think this should be done in every state and the grassroots level in every city as well. Before I give a start, because people don't know about the self-defense, they are confused whether it's a karate, whether it's boxing. So before I start, I would like to give my introduction and how I started and then how I'm giving a training. And I'll give it in a few lines. When I was 6 years old, I used to practice taekwondo. Am I audible? Yes, ma'am. Okay. When I was 6 years old, I used to practice taekwondo and my aim was to become a black belt. And when gradually I started growing, my parents said that there is no scope in sports and this is a fighting related sport and martial art, and you might face problems in future. Nobody will marry you, so there will be problems. So they said, okay, you drop your sport and martial art for a while and then mainly focus on your studies and your board exams. But somehow I had a passion while I was growing up. I was recognizing that my passion is, I'm creating more and more hobby and a passion towards
fighting, martial arts, sports. I used to play sports. I used to play and achieve at inter-school level, district level. This is how I started. And my dream, after passing out, I said to my parents, before I was giving a 12th board exam, that I will only give my 12th board exam if you allow me to join an academy where I want to play for India, where I want to earn black belt, where I want to learn martial arts. So this was my, what do you call it, zid. This is how I started. Then they agreed, okay, you give your final exam of board exam. And they started believing in me, okay, that she's saying something again and again. That means she is very highly passionate. And professionally, my journey started after 12th class in college. And I started playing taekwondo and I started achieving in state level. And then I interacted with, there's a martial art called Muay Thai, the father of all martial art, because it is based on a street fight basis where you have elbow attack, where you have punches, where you have kicks, where you have throw people, that martial art. And I played that tournament, and in first tournament I got gold medal. So I started my career as a player with two sports, taekwondo and Muay Thai. I was losing matches as well, I was winning as well. I was winning more of gold medal, and my parents and everybody started supporting me more towards my goal. Also, I was doing my studies, but I was not aware then I will become a coach. As a hobby, I started to train 10 people. And Damini case, when the Damini case happened, that was the day I took a stand that this is, I was in my teenage, I was 18 or 19 year old when I heard about the Damini case. So that really hurt me, that this is how society is, what I'm reading in the newspaper, in articles or blogs. Then I took a stand that I have to train few girls in my colony. While training, I came to know that when you coach, you have to know more than a player, more than a student. Then I researched, I made technique. I was a two personality. My job role was to give my participate performance in a day as a two type of a person, one as a player, other as a self defense coach. Suddenly my students started achieving medals. Hurdles came, people said ki a female coach cannot teach fighting art, or and who will learn from a female coach. But I had an idea. I learned from Bangalore and Thailand, France, and Korean coaches, and Hyderabad coaches, Mumbai. And then I myself researched and made some syllabus. This is how I started with 10 students, and now we have trained 2 lakh students so far, which includes 100 plus NGOs and 40 to 50 plus corporates, 100 plus schools and universities. Like this, we have covered we have a team as well now. Earlier I was alone, and I represented in World Championship. I was the one from my state to qualify for Asian Olympic Games. So my schedule was from morning 6 a.m. to evening 8 p.m. as a player, as a academy coach, as a self-defense coach. I used to give training in afternoon in NGOs. This is how it recognized. And then I figured it out that every year we upgrade our street fight syllabus. Self-defense more of attacks and less of defense. Because if you attack more, you will be able to run away. You will get 5-6 seconds. If I have a phone in my hand and choking my neck, and I have a phone in my pocket, I can easily punch with my phone. If I have this is called soft cell defense. The main cell defense, I'll definitely show you in a video how the difference between basic cell defense and a street fight. Every girl should practice street fight, not defense. Defense is this, that's it. Attacks are, aapne attack kara, aapne attack kiya, uske baad defense kiya, aur ek saath aapne attack kara. So this is, I'm blocking from, if somebody is attacking me from knife, and this is, I'm punching. So this is, I'm going all together. This is called street fight. Bahut log hote hain, I'll show you, jo punches sikhate hain, karate ke. I'm like, ये आपको ये पंचे सिखाते हैं।
ये पंचेज आपको स्ट्रीट में काम नहीं आएंगे. वाय? क्योंकि आप बस में खड़े हो, आप दोनों लेग ओपन करके, आप नीचे करके, आप ऐसे पंच किसी को नहीं मारोगे. सो बेटर टू स्टैंड लाइक दिस एंड डू बॉक्सिंग स्ट्रेट पंच, बिकॉज आई हैव प्रैक्टिस डिफरेंट मार्शल आर्ट एंड आई थिंक आई वॉज वेरी लकी इनफ टू प्रैक्टिस विद बॉयज. सो आई नो वट द स्ट्रेंथ ऑफ देम, वट आर देयर वीकनेस, वट आर गर्ल्स स्ट्रेंथ एंड वट आर गर्ल्स वीकनेस. सो वेन एवर यू पंच समवन, मेक अ हैमर पंच, ब्रिंग योर हैंड बैक एंड ऑन हिज nose, and this is just one step. Do 4 attacks in a time and then do 4 attacks, kick, punch and then run. This is how a full self defense is. Whenever I see somebody is attacking me or choking my neck, I can easily do palm attack, kick on between two legs and run. These are all soft self defense. These are all soft self defense. If I'm sitting in a, for example, I'm normally sitting on a chair in a garden or in a park or talking to you or working, kuch bhi main kaam kar rahi hu aur mujhe piche se koi attack karta hai, so I can easily this nail. These are soft. Soft self defense means jo at least aapko kuch dekh ke yaad rahega. Aur practice karne mein punches hain, kicks hain, elbow hai, kisi ne aapki नेक को पकड़ा है एक हाथ से, तो उसकी रिस्ट मोड़ोगे, जैसे ही आप रिस्ट मोड़ोगे किस तरीके से वो आपको नेक्स्ट, हम जब भी आपकी मेन ट्रेनिंग होगी उसमें आपको बताएंगे किस तरीके से आप रिस्ट मोड़ोगे, तो बॉडी खुद इतनी बड़ी बॉडी किसी के नीचे कर जाएगी. तो वो टेक्निक से आता है. सॉफ्ट सेल्फ डिफेंस में आप इजीली किसी को भी नेल से आप पीछे वाले को हिट कर सकते हो. ये हम लोग सिखाते हैं, हमने फीमेल ड्राइवर्स जो है, फीमेल कैब ड्राइवर्स का एक NGO है, ऑर्गेनाइजेशन है दिल्ली में, जिसकी ब्रांचेज हैं काफ़ी जगह. तो फीमेल ड्राइवर जब कार चलाती हैं या कैब चलाती हैं, दे वो जो चलाती हैं अपनी अर्निंग के लिए, वो भी बस्ती से उठ के आती हैं, तो उनको कोई भी पैसेंजर पीछे से परेशान कर सकती, और वहीं पे आपको एक्शन लेना पड़ता है. 2 times नेल्स आइज में हिट करनी पड़ती है एंड अगेन पीछे पंचेज मारना होता है और पीछे एल्बो अटैक. क्योंकि जैसे ही आप एल्बो अटैक मारोगे तो आप इजीली किसी को भी आप वहां से एस्केप हो सकते हो. फाइट स्टार्ट होने के शुरू के 6 seconds अगर आपने कंट्रोल किया, अटैक किया, डिफेंस किया, अटैक डिफेंस शाउट मीन साउंड, चाहे वो आप उसको गाली दो या चिल्लाओ ताकि लोग आपकी हेल्प करने आए, एंड रनिंग रन फ्रॉम देयर. ये जो चीज़ें हैं 4 चीज़ें, 5th FIR और इन्फॉर्म टू पेरेंट्स. तो ये जो 5 चीज़ें हैं बहुत इम्पॉर्टेंट है. अगर ये की रूल्स हैं आपके सेल्फ डिफेंस की. अगर आपने कभी कोई कराटे सीखा है या कोई भी मार्शल आर्ट कहीं ग्रुप कहीं भी देखा है आपने, बहुत सारी टेक्निक्स होती है जिसमें ग्राउंड पे यानी कि ज़मीन पे हम लोग ट्रेनिंग कराते हैं. ज़मीन पे बैठा देते हैं किसी को, हमारे ट्रेनर को, या हम ज़मीन पे पर्सन के ऊपर बैठते हैं, गर्दन पकड़ते हैं, और फिर आपको उसमें लेग फंसा के लाइक रेसलिंग निकलना होता है. और वो हमारा जो है स्ट्रीट फाइट में कोर्स आता है, उसको काफ़ी हम लोग उसमें हम रनिंग स्टार्ट करते हैं, फिर फिजिकल ट्रेनिंग करते हैं, वार्म अप, क्योंकि वार्म अप करोगे तो आपका किक यहाँ तक जाएगा, बिना वार्म अप के स्टार्ट करोगे तो मसल पुल हो जाएगा. तो इसलिए बहुत बेनिफिशियल है, हम लोग ऑनलाइन भी ट्रेनिंग देते हैं पार्टनर के साथ, जिसमें हम लोग रनिंग से स्टार्ट करते हैं, फिर एक्सरसाइजेस कराते हैं, पुशअप्स और बर्पीज, जिम के कुछ वर्कआउट्स कराते हैं जो लोग जिनके पास स्पेस नहीं है, फिर हम एक एक पंचेस क्लियर कराते हैं, एक एक किक्स. तो बेसिक सेल्फ डिफेंस पे आज मैं डिस्कशन करूंगी आपसे. देर आर थाउजेंड ऑफ सिचुएशंस, थाउजेंड्स ऑफ टेक्निक्स, चाहे वो गन से बचना हो, किसी ने आपके पीछे से पोनी पकड़ी है और कोई आपको वैन में घसीट रहा है, उस सिचुएशन से बचना हो, किसी ने आपको कमर से होल्ड किया है, वेस्ट से पकड़ रखा है, उस सिचुएशन से बचना हो, किसी ने आपके दोनों हाथ पीछे ऐसे बांध रखे हैं उस सिचुएशन, तो ऐसे करके अगर हम प्रोफेशनली ट्रेनिंग लेते हैं, और आई गेस इस कंट्री के हर लड़की को या वुमेन को, क्योंकि इसकी कोई एज नहीं होती, और हमने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, राजस्थान पुलिस अकेडमी, इवन हरियाणा पुलिस में भी, हरियाणा में 4-5 times हमने कैंप किए हैं स्कूल्स में, जिसमें आपका बहुत फेमस स्कूल है HCP स्कूल,
कोली चाइल्ड पब्लिक स्कूल, और अंडर प्रिविलेज बच्चों को भी सिखाया है। तो हम उनको सॉफ्ट सेल्फ डिफेंस से स्टार्ट करते हैं, जैसे कि नेल्स अटैक, हैमर पंच। आप बस में ट्रेवल कर रहे हैं और ऐसे खड़े हैं और पीछे से आपको कोई पुश करता है, तो अगर पीछे से अपने प्राइवेट पार्ट से आप बस में ऐसे खड़े हैं और अगर पीछे से आपको कोई पुश करता है तो आपको सीधा पीछे देखना है और ये पीछे पंच मारना। आपने फॉर एग्जांपल, ये बस में खड़ी हूँ मैं और जैसे ही मुझे लगा कि मुझे किसी ने पीछे धक्का दिया, तो मैं तुरंत आवाज़ के साथ पीछे हिट करूँगी। इस तरीके से ये बेसिक पंचेज हैं जो हम कभी भी डेली यूज़ में अपनी मदर को भी, किसी खुद भी सीख सकते हैं कॉलेज, चाहे वो आप कॉलेज गोइंग हो, चाहे वो आपको सिर्फ ये पंच बनाना है जो आपने ये सामने मारा है, वही तुरंत विद इन अ सेकेंड आपको पीछे मारना है, तुरंत विद इन अ सेकेंड। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये रिफ्लेक्सेस बढ़ाती हैं। तो आपका रिफ्लेक्सेस हैं ये एल्बो अटैक्स। अगर मान लो किसी ने आपके, कोई भी आपके पास आएगा, तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वेपन इज दिस। यहाँ पे 20 टाइप्स के एल्बो अटैक होते हैं। बहुत लोग गलत सिखा देते हैं तो उनके पास वाले बोन पे जर्क आ जाता है या फ्रैक्चर हो जाता है या इंजरी हो जाती है। तो 20 टाइप्स के एल्बो अटैक होते हैं। एक स्ट्रेट एल्बो है, एक नीचे से ऊपर है, किसी ने आपको झुक के कमर से पकड़ा हुआ है, आप उसके ऊपर जंप करके एल्बो अटैक भी कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे एल्बो अटैक्स हैं। तो इस तरीके से आप बहुत सारे डिफेंस भी कर सकते हो। मैं एक जो वीडियो मैं थोड़ी देर में प्ले करूंगी उसमें आप देखना। फोर्थ सबसे कॉमन, बिटवीन टू लेग्स किक। जैसे हम फुटबॉल पे किक मारते हैं, सिंपल, आपको नी उठाना है, नी उठाना है और टू लेग्स किक मारना है। दिस वर्क 99%। आप किसी को पंच मारोगे, वो 6 सेकंड लगते हैं सामने वाले को नॉर्मल होने में, लेकिन अगर आप किक मारोगे किसी भी बॉयज को, अगेन आई एम सेइंग नॉट वन अटैक, इफ किसी ने आपको अगर होल्ड किया है, चोक किया है, किसी ने आपको स्टिक से अटैक करा है या नाइफ से अटैक करा है, आप डिफेंस करोगे, आप पंच करोगे, किक करोगे एंड देन यू विल रन। तो ये सारी टेक्निक्स है जो हम लोग प्रैक्टिस कराते हैं। और इसके बाद जब हम पंचेज, एक 90 kg के पंचिंग बैग पे हम लोग ट्रेनिंग कराते हैं पंचेज की, नी अटैक की। नी अटैक सबसे स्ट्रांग वेपन है। अगर आपने उसको गर्दन पकड़ के नीचे ले आए सामने वाले को, तो आप उसके नोज पे नी अटैक इजीली कर सकते हैं। अगर आप टेक्निक सीखेंगे तो बॉडी वेट के आगे आपको पता चलेगा कि बॉडी वेट के आगे बॉडी वेट नहीं लगाना है, आपको टेक्निक्स लगानी है। तो दिस इज हम लोग अवेयर करने की कोशिश करते हैं कहीं भी जब हम सेशन लेते हैं। जो लोग रोज टाइम नहीं दे पाते या फिर वीक में एक दिन टाइम दे पाते हैं, जहाँ भी हम लोग कैंप्स करते हैं, तो हम लोग उनको ये कोशिश करते हैं बताने की, बाकायदा हम प्रैक्टिस कराते हैं आमने सामने इस तरीके से, ताकि आप अपनी खुद की सेल्फ डिफेंस सेफ्टी कर पाए। दूसरी कंट्रीज में मैंने हमेशा देखा है, आई हैव सीन, कि वहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं वो जैसे ही अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट करते हैं, जैसे ही अपनी एजुकेशन स्टार्ट करते हैं, तो एजुकेशन के साथ साथ ही आई थिंक नर्सरी और सेकेंड फर्स्ट स्टैंडर्ड से ही वो अपनी मार्शल आर्ट्स की ट्रेनिंग स्टार्ट करते हैं। सो मार्शल आर्ट से ही कुछ सिचुएशन आगे जाके सेल्फ डिफेंस में या स्ट्रीट फाइट में कन्वर्ट होती है। सो अगेन आई वुड लाइक टू सजेस्ट एवरी वन कि सेल्फ डिफेंस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। और हमने एक कॉम्बिनेशन बना रखा है कि हम लोग वर्कआउट फिटनेस, वर्कआउट फ्लेक्सिबिलिटी, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग और इसके साथ साथ स्ट्रीट फाइट एंड मार्शल आर्ट, ऑल फोर का एक साथ मिक्स करके हम लोग ट्रेनिंग कराते हैं। तो जिसमें हमारे पास अभी जो वर्किंग है, जो कॉलेज गोइंग है, वर्किंग है, और आई थिंक 40 to 45 एज तक एज ग्रुप के जो प्रैक्टिशनर्स हैं, जो सीखने वाले हैं, वो आते हैं अर्ली मॉर्निंग, देन दे गो बैक टू देयर ऑफिस और वो सीखते हैं। तो इस तरीके से आई वॉन्ट कि अंडर प्रिविलेज बच्चे की अगर बात की जाए, कि मैंने सुना है, बहुत सारी स्टोरी सुनी है, डॉक्यूमेंट्रीज हैं, और बच्चे भी खुद बताते हैं कि उन पे भी अत्याचार होते हैं, बहुत ज़्यादा वायलेंस होता है और उनकी भी मजबूरी होती है। बहुत बहुत जगह तो उनको फोर्सफुली जो है वो
भीख मंगवाने के लिए सिग्नल पे भेजा जाता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो आपकी सेफ्टी आपके हाथ में है, और स्टूडेंट्स को, बच्चों को मैं यही कहूँगी कि आपके साथ कुछ भी गलत होता है तो आप, आपका जो एनजीओ है जो इतना अच्छा वर्क कर रहा है, उनसे आप जुड़िए, उनको अपनी प्रॉब्लम्स बताइए। अगर आप, सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जो भी क्राइम करने आता है वो खुद डरा हुआ होता है अंदर से। वो डरा हुआ इसलिए होता है क्योंकि उसको ये पता है कि अगर उसका प्लान बे, प्लान ए फेल हो गया तो प्लान बी उसका सीधा जेल है। तो कोई आपको परेशान करता है, कोई आपको टीज करता है, मोस्टली जो इस तरीके के लोग होते हैं वो खुद डरे हुए होते हैं। तो आपको अपना कॉन्फिडेंस सबसे हाई रखना है, चाहे आप गाली दे रहे हो, अरे ओए, किसी भी तरीके से आप उसको जवाब दे सकते हो अपनी भाषा में, चाहे गाली दे रहे हो, कुछ भी दे रहे हो, पर आपको जब भी कोई अटैक करने आए, आपका फेस पे जो कॉन्फिडेंस है, जिसको हिंदी में कहते हैं मनोबल है, वो टूटना नहीं चाहिए। मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं टीनेज में, एकदम शाय होते हैं, पेरेंट्स उनको लेके आते हैं कि इनको कुछ नहीं आता, इन्होंने कॉलेज कर लिया उसके बाद भी बहुत शाय हैं, ना एक्टिविटीज़ कर पाते हैं, ना कुछ कर पाते हैं, मैनेजमेंट में बिल्कुल ज़ीरो हैं, एचआर बन गए उसके बाद भी जॉब से निकाला जा रहा है। जैसे ही वो वर्कआउट ज्वाइन करते हैं हमारा, ये उनमें बोल्डनेस आती है। तो ये मेरी रिक्वेस्ट है कि सब टीम से, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ स्ट्रीट के चिल्ड्रन सीख रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है कि हम अपने कंट्री के लिए, इतना नेशन के लिए इतना काम कर रहे हैं। मुझे पता है कि जो आप इंडिया के लिए जीतते हो, इंडिया के लिए कुछ करते हो, तो इट्स अ वेरी प्राउड मोमेंट। तो कहीं ना कहीं वॉलंटियर्स को भी ये ट्रेनिंग लेनी चाहिए, जो हमारा कोर्स है सर्वाइवल टैक्टिक्स, क्योंकि इसमें आप देखेंगे कि एक अटैक करना या फाइट करना, हम फाइट डे भी रखते हैं एवरी वीक, वो इम्पॉर्टेंट नहीं है। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आपको जो सेटिस्फेक्शन मिलता है, जो कॉन्फिडेंस आता है कि ओके, आज मैंने इस बॉय को हराया फाइट में, ओके, मैंने ये टेक्निक अपने ब्रदर पे अप्लाई करी, या ओके, मैंने ये टेक्निक अपने स्टूडेंट या फिर किसी सीनियर के साथ अप्लाई किया एंड आई वेंट, मुझे तो इस तरीके से कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है। तो यही एक तरीका है कि आपको, क्योंकि भगवान ने मेन को हमसे ज़्यादा स्ट्रेंथ में स्ट्रांग बनाया है और गर्ल्स को ब्रेन से, माइंड से स्ट्रांग बनाया है। तो हमको सारी लड़ाई, जिसको कहते हैं कि बैल के सामने बैल नहीं बनना है, एक्चुअली आई एम नॉट वेल टुडे, आई एम हैविंग लिटिल कोल्ड, अदरवाइज आई वुड हैव डेमोंस्ट्रेटेड विद माय टीम एज वेल। तो कोशिश आपको यही करनी है कि आप व्हेनेवर यू, जिसको कहते हैं ना, व्हेनेवर यू हिट हार्ड, ओके, ऑलवेज हिट हार्ड, व्हेनेवर यू हिट, हिट हार्ड। आपके पास कोई भी आएगा, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टेक्निक है, जब लड़के क्लोज आते हैं लड़कियां डर जाती हैं, उनको पकड़ते हैं या हाथ पकड़ते हैं, तो अगर आपने, आपका किसी ने हैंड्स भी पकड़ा है, तो आप वहीं से उसको एल्बो उसके फेस पे हिट कर सकते हो। ठीक है, अगेन दिस इज़ इनकम्प्लीट, आई एम जस्ट, हम अवेयर कर रहे हैं आपको कि नेक्स्ट सेशन जब भी आपका होगा तो उसमें क्या क्या बताया है, बताते हैं। तो किसी ने आपको होल्ड करा है, वहीं से आप एल्बो अटैक ट्विस्ट करते हुए उसके फेस पे मार सकते हो, उसको नेक से हम लोग डाउन करके, पुल करके उसकी नेक को नीचे झुकाते हुए नी अटैक कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारी टेक्निक्स हैं जो कि एक सिलेबस बना है, और दिस इज नॉट एन इंडियन सिलेबस, ये बाहर की जो सिलेबस है और पुलिस वालों को सिखाया जाता है, हम लोग सिखाते हैं, और बाहर भी जो ट्रेनिंग होती है वहाँ ये चीज़ सिखाई जा रही है। तो मैं जो होस्ट है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कि जो वीडियो है वो प्ले करी जाए, बिकॉज आई वॉन्ट कि जो बच्चे देख रहे हैं वो लोग वीडियो को देखें और किस तरीके से आप डिफेंस कर सकते हो या अटैक कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है अटैक या डिफेंस सिर्फ मारने से होता है, और चिल्लाने से भी, अपना, अपने अपने आप को बचाने से भी, आपके पास कॉलेज बैग है उससे भी आप, या हैंड बैग है घुमा के आप फेस पे मार सकते हो, और ज़ुबान से भी सेल्फ डिफेंस होता है। सो आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट आवर होस्ट टू प्ले द वीडियो।
Hi, Richa. Richa, there are two videos. Which video do you want us to play for you? Anyone. We can start with Okay. anyone, either the first or. Okay, sure. तो जैसे कि आप लोगों ने देखा, उसमें ऑलमोस्ट 20 to 30 टेक्निक्स थी, जिसमें से 30 में से और आगे टेक्निक्स बनती है. तो आई नॉट कॉल इट अ बेसिक सेल्फ डिफेंस, बट इट्स अ स्ट्रीट फाइट. जैसे आप लोगों ने वीडियो में देखा कि फर्स्ट जो टेक्निक स्टार्ट होती है वो बैक सेल्फ डिफेंस से स्टार्ट होती है. फिर सेकेंड, जब वो लड़का आपको अटैक करने आता है, बैग छीनने के बाद आप बैग लेके भागते हो. उसके बाद सेकेंड टेक्निक आती है कि आपको गर्दन से चोक किया जा रहा है, हो सकता है पीछे वॉल हो, और वॉल होगी तो आप कैसे निकलोगे. तो क्योंकि रनिंग के लिए भी, भागने के लिए भी, भागना बहुत अच्छा डिफेंस भी माना जाता है. क्योंकि तो आप 4 जनों से आप लड़ोगे नहीं, आपकी वहाँ बुद्धि काम आती है, माइंड काम आता है कि आप वहाँ से एस्केप करो. थर्ड, आपने उसका सोल्यूशन देखा. नेक्स्ट सोल्यूशन था वेस्ट होल्डिंग. वेस्ट से कोई सामने से पकड़ता है, आपके क्लोज आता है, तो आप किस तरीके से अटैक करके, डिफेंस करते हुए, मैनिपुलेट करते हुए, बिकॉज मैनिपुलेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. आप उनसे बात करते हुए उनका
जो है माइंड भटका के वहां से आप रन करते हो हिट करके, क्योंकि ताकि सामने वाला आपसे आपके बाद में लेट उठे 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 नहीं पाए फर्स्ट ऑफ ऑल तो। बट फिर भी अगर आपने अगर आपने अगर एक या दो किक्स भी अगर आपके लगी है उसके, तो आप सबसे पहले वहां से एस्केप हो जाओ। एस्केप होना, आवाज चिल्ला के किसी को, चाहे आप जोर से थप्पड़ भी मारते हो, ये दो सबसे बड़े सेल्फ डिफेंस है। क्योंकि यहाँ अगर आपने काबू कर लिया, तो जो अगली जो स्ट्रीट फाइट होने वाली है, स्ट्रीट फाइट होने से आप बच सकते हो। स्ट्रीट फाइट मतलब लड़ाई, लड़ाई मतलब उसमें कुछ भी हो सकता है। अगर आपके हाथ में मिट्टी है, आप मिट्टी थ्रो कर सकते हो, पत्थर है पत्थर थ्रो कर सकते हो, स्टोन है, और फोन से जैसे मैंने बताया हिट कर सकते हो, पेन है अगर आपके पास, जो पेन पेन निकालने का टाइम नहीं मिलता है, तो वहां से भी आप सेल्फ डिफेंस आप जो है हिट कर सकते हो। नेल्स का सबसे जो मैंने इम्पोर्टेंट बताया, नेल्स वाला पार्ट बहुत इम्पोर्टेंट है। फिर आपने देखा कि एक वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में आपको जब अटैक किया जाता है पीछे से, तो आपको दोनों लेग्स उठा के आप थ्रो करते हो अटैकर को जो आपको अटैक करता है। तो जब आप इसको स्लो मोशन में देखेंगे वीडियो को, और जब भी आपकी ये, मैं रिक्वेस्ट करूँ कि ये बच्चों को बार बार दिखाया जाए बड़ी स्क्रीन पे, ताकि वो लोग ढंग से देख पाए कि अच्छा ऐसा भी होता है क्या। हम लोग जब जागते हैं, जब हमें पता चलता है अच्छा इन्फेक्शन आ गया है, या जब हम तब नहीं जागते जब हम देखते हैं कि दूसरे स्टेट्स में ऐसा हो रहा है, इतने वॉयलेंस हो रहे हैं, तो हम लोग हमेशा लेट जागते हैं। कुल मिला के अवेयरनेस की जो है हम लोग बहुत ज़्यादा लैक कर रहे हैं, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो फिटनेस हो, चाहे वो न्यूट्रिशन हो, चाहे वो स्पोर्ट्स हो, चाहे वो सेल्फ डिफेंस हो, चाहे वो हॉबी क्लासेस हो आपकी कोई भी। तो लोगों को लगता है कि सिर्फ इतना सा सीख लिया थोड़ा सा और आपको आ गया, जबकि ऐसा नहीं है। अगर आप उस पर टाइम दे रहे हैं, किसी ने 20 डेज दिया है, तो आप सोचोगे अगर आप 6 मंथ सीखोगे तो क्या आप निकल के आप आगे आओगे। यू विल बी अ डिफरेंट पर्सनैलिटी, एकदम डिफरेंट पर्सनैलिटी। एंड एक और वीडियो है जिसमें मैं चाहूँगी कि नेक्स्ट वीडियो भी प्ले करी जाए, जिसमें सारा इक्विपमेंट ट्रेनिंग जिसको कहते हैं, क्योंकि जब तक इक्विपमेंट पे ट्रेनिंग नहीं होगी आपको पता नहीं चलेगा फोर्स कितना लेना है, फोर्स कितना थ्रो करना है, कौन से बोन के कौन से पार्ट से हिट करना है। इसलिए जैसे मैंने कहा, पंचिंग बैग पे ट्रेनिंग, इक्विपमेंट पे ट्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना आप अटैक करोगे किसी को, आपने किसी को स्लैप भी मारा, आपने किसी को पंच भी मारा, वो टारगेट सारे मिस हो जाएंगे। जैसे ही उस आपका अटैक मिस हो गया, सामने वाला तुरंत आपकी गर्दन पकड़ लेगा या फिर आपका हाथ पकड़ लेगा, फिर आप अटैक नहीं कर पाओगे। तो नेक्स्ट जो वीडियो है जिसमें ये हुंडई जो कंपनी है उन्होंने कवर किया था, और वहाँ के बड़े जो वर्ल्ड फेमस फोटोग्राफर हैं वो लोग जयपुर आए थे, तो उन्होंने ये जयपुर, व्हाट आर द फेमस प्लेसेस अबाउट जयपुर में, हमारा ये एकेडमी का जो एक सेशन है उस पर हमने डेमोन्स्ट्रेट किया था। तो आप डेफिनेटली, मैं चाहूँगी कि आप लोग भी वो वीडियो देखें कि किस तरीके से स्ट्रीट फाइट और सिचुएशंस क्या क्या हो सकती हैं। Hi, Richa. Hello.
So Richa, how long you have been doing martial arts? It's been 15 years now. I started at the age of 6 years. I am the top 100 women achiever of India. And I'm promoting martial arts and self-defense all over India. I am 7 times national gold medalist. We are a team now with the name of Ghost Sadma. We are promoting in Muay Thai, which is the king of martial arts. And with Taekwondo and military self-defense, we guide them with the self-defense techniques. One-on-one, if you are attacking me or I'm attacking you, how to, you know, if you are standing in the street or entering into your car or somewhere out from your home. So how to defend oneself in such situations. You think you want to try it? Yeah, definitely. Whenever a boy or men get angry, they try to hold the short. Or whenever it's any molestation or something, they try to hold from the front side or they try to do something to tease the girl. Okay, gardan pakadna. This is the situation where you will be at back. There might be a pillar or anything. Okay. You just have to do a simple thing. This. That's it. Just a football kick. Okay, you can try harder. Yes, very good. You can clap for him. He did the self-defense technique. It's all about reaction. Even we have the guts to hit someone. He is attacking me. Okay, then I'll attack you. Wait. Okay, lock me tightly. Lock me tightly. Okay, now you can bang me anywhere. Okay, on this stage, use your arm. This is the lock. So now I'll hold your neck. Turn. It's easy, I'll tell you one more time. We do this a simple exercise. Yeah, just bring all your weight on the opponent's hand and then one single hit. Okay? Yes. Okay. Hands up! Very good. You can do it when you punch it, it will show. Something, you will come to me and you will hold me like this. Okay. Uh-huh, hold me. Yeah. okay, don't worry. It was great meeting you, Richa. Thank you. Before leaving, I'd like to click some pictures of people training and you. Thank you. Alarm, your mic is on mute.
We can't hear you, ma'am. Sorry for the disturbance. She'll be joining back soon. So, how is the session going? Please tell me in the comment sections. Yes, she'll be joining in some time. Okay. Sunita, you can ask her as soon as she joins. We'll put this question in front of her. Okay. So it was some network issue. Okay. You want to ask something, you can ask me so that because बहुत लोग पूछना चाह रहे होंगे कितना टाइम लगता है सीखने में और इसका कुछ लोग शायद ये भी सोचना चाह रहे हो कि इसमें स्कोप क्या है, करियर क्या है, बिकॉज इसमें एक ट्रैक जाता है स्पोर्ट्स करियर की तरफ, विच इज़ स्पोर्ट्स फैकल्टी, स्पोर्ट्स मैनेजर, स्पोर्ट्स काउंसलर एंड स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट, और दूसरा ट्रैक सेल्फ डिफेंस में जाता है प्रॉपर स्ट्रीट फाइट, और थर्ड ट्रैक जाता है जिसको प्रॉपर ब्लैक बेल्ट बनना है, या फिर अपने कॉलेज में कुछ नेशनल्स में कॉलेज में 5% वेटेज मिलता है एडमिशन के टाइम पे. सो इफ यू वांट टू आस्क समथिंग रिलेटेड टू सेल्फ डिफेंस और स्पोर्ट्स और कॉन्फिडेंस बिल्डिंग, सो यू कैन आस्क मी. ओके. Okay, what would you suggest for some so fast reflexes or strength to hit someone? Yes, बहुत girls होती हैं जिनमें बहुत कम strength होती है, जिसमें जिस अगर आपके पास strength कम है तो आप शब्दों से सामने वाले को manipulate करिए, और सामने वाला for example 90 kg है, 100 kg है, strength में ज़्यादा है, तो sensitive parts हैं ears, eyes, an eyeball. अगर आप elbow attack करते हैं तो it can come out, elbow attacks, punches. अगर एक्यूरेटली प्रैक्टिस के बाद लगा है नोज, चाहे कोई बड़े से बड़ा ही बॉडी बिल्डर क्यों ना हो, नोज पे अगर आप हिट करोगे तो वो 10 seconds के लिए झुक जाएगा वो. और इसके बाद थाइज है, इनर थाइज, बिटवीन टू लेग्स है, रिब्स, बहुत वीक होते हैं रिब्स, तो रिब्स के ऊपर आप इजीली किक घुमा के किक मार सकते हैं, बहुत सारे अटैक्स हैं, आप नी भी मार सकते हैं. तो अगर आप अगर आपसे सामने वाला स्ट्रेंथ में ज़्यादा है तो आप मैनिपुलेट करके एस्केप कीजिए. आपके पास फ़ोन है, बैग है जिसमें वाटर बॉटल है, लैपटॉप है, इन सब से आप फेस पे घुमा के मार सकते हैं. प्लस आप इनर जो थाइज है, आउटर थाइज है, सेंसिटिव पॉइंट्स है, सेंसिटिव एरिया पे आप ज़्यादा मारिए. फिर चाहे वो कोई भी हट्टा खट्टा इंसान हो या मैस्कुलाइन ज़्यादा हो, आप ईजिली वहाँ से उसको हिट करके यू हैव टू रन, और तुरंत आपको नेक्स्ट जो हेल्प है वो लेनी है. और रिफ्लेक्सेस कैसे आते हैं? रिफ्लेक्सेस विल कम व्हेन यू प्रैक्टिस मोर. इट्स लाइक सेम, हम स्कूटी का ब्रेक लगाते हैं तो हम वो हमारा रिफ्लेक्सेस है, वो प्रैक्टिस से आया है. सो इट्स लाइक एज आई से एवरीबॉडी की गाइज, इट्स वन टाइम इन्वेस्टमेंट, सो डू इट, बिकॉज हो सकता है आपको एब्रॉड पढ़ने जाना हो, बाहर घर वाले परमिशन नहीं दे रहे क्योंकि बाहर माहौल ख़राब है. तो अगर आपको ये मार्शल आर्ट आएगा तो पेरेंट्स भी थोड़े निश्चिंत रहेंगे, ओके वो अपना हॉबी परस्यू करने गई है या गोल परस्यू करने गई है, वो संभाल लेगी अपने आप को दूसरे शहर में. तो ऐसे बहुत सारे मिडिल क्लास फैमिलीज में प्रॉब्लम्स आती हैं, तो क्योंकि मैंने भी टॉम बॉय में बन गई थी घर से फैमिली से परमिशन लेने के लिए, मैंने हेयर कट करा लिया था बॉयज़ की तरह, मैं रहने लगी थी और आई वॉज़ वेरी लीन इन माई स्कूल. So I took a way out to take permission. Okay, what would be the first move you suggest when we need to get away in any stuff? First move is this on the nose, hammer punch on the nose, very fast, taki usko pata bhi na chale ki kahan se aa raha hai, and the sound as well. Second, between two legs kick, these two are very important, kyunki koi aapko zabardasti karne aayega to close aayega.
और ये क्लोज पे ही मारा जाता है। यस मैम, कैन यू प्लीज टॉक अबाउट द करियर? ये स्पोर्ट्स करियर में बहुत सारी चीजें आ गई हैं, लाइक व्हेन आई रिप्रेजेंटेड स्टेट एंड नेशनल्स, तो अभी हमारे बहुत सारे सीनियर्स को ऐसी स्पोर्ट्स जो ओलंपिक्स में है उनको डीएसपी दिया है, उनको इंस्पेक्टर दिया है, उनको सब इंस्पेक्टर का ज्वाइनिंग दिया है, उन्होंने जब इंटरनेशनल में मेडल जीता है, नेशनल में मेडल जीता है, और स्पोर्ट्स टीचर की एक स्टडीज़ होती है विच इज बैचलर डिग्री मास्टर डिग्री, उसका पीएचडी है, उसमें नेट क्लियर है, प्रोफेसर भी बन सकते हैं आप, स्पोर्ट्स ऑफिसर भी बन सकते हैं। और जब से प्रो कबड्डी लीग आया है तो अगेन एमबीए इन स्पोर्ट्स, जैसे कि मैंने बताया कि बहुत सारे मेरे सीनियर्स हैं, फ्रेंड सर्कल में हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा ही पूरे फुल टाइम उसमें जाओ, आप इसकी थ्योरीज भी होती है, तो इसमें मैनेजमेंट भी आता है और बहुत सारे लोग रिक्रूट होते हैं कबड्डी टीम में, मैनेजमेंट में, स्पोर्ट्स मैनेजर, तो ये करियर के लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है अपार्ट फ्रॉम स्टडीज़। और जिनको हॉबी है कि हम फाइटिंग मार्शल आर्ट भी कर लें और या स्पोर्ट्स भी कर लें और स्टडीज़ भी कर लें, तो आपके लिए आप दो रास्ते खुल जाते हैं, देयर आर टू ट्रैक्स। ओके, हाउ मच टाइम डज इट टेक टू लर्न बेसिक सेल्फ डिफेंस? बेसिक सेल्फ डिफेंस आई विल प्रिफर टू लर्न एटलीस्ट 20 techniques, that is 20 combination of different attacks and defense. So I think minimum 6 to 7 months one should practice. और जब आप fight करोगे किसी लड़के से आपके center पे या academy में, आपको खुद पता चल जाएगा, अच्छा मैंने उसको 4 मारा उसने मुझे 6 मारे, आज मैंने उसको हराया उसने मुझे हराया। So you will practice with teenager boys or senior boys, तो उसमें आपको अपने आप बहुत clear होगा। Yes, self-defense is very responsible thing, and because it's a surprise, attack is a surprise. Anybody can attack you. It is a surprise you will get on a road, anywhere you are sitting. So it's like a surprise. How to tackle attacks? How to tackle attacks is to defend them. या तो आप defense कर सकते हैं, या फिर उसके wrist आप twist कर सकते हैं, या फिर उसके eyes में आप finger, अगर मैं soft verbal self-defense अगर बताऊँ तो मैं, बाकी तो आप वीडियो में देख ही लेंगे, आईज में आप पॉप कर सकते हैं। एज यंग मेंबर ऑफ द सोसाइटी हाउ कैन वी कंट्रीब्यूट इन स्प्रेडिंग अवेयरनेस इन टर्म्स ऑफ इम्पोर्टेंस ऑफ सेल्फ डिफेंस? वी हैव अ वॉलंटियरशिप प्रोग्राम्स जहाँ पे हम लोग वॉलंटियर्स बनाते हैं हर स्टेट में, हर सिटीज में, ऑनलाइन एंड ऑफलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं हमारे, जिसमें जिनको हम खुद उनको भी ट्रेनिंग देते हैं और हम लोग वॉलंटियर्स बनाते हैं। जब भी हम उन स्टेट्स में प्रोग्राम्स करते हैं तो उन वॉलंटियर्स को, वॉलंटियर्स कह लो या मॉनिटर कह लो या स्टूडेंट्स कह लो, तो स्टूडेंट्स को हम लोग साथ में रखते हैं, सो दैट क्योंकि जब मैं स्टेज पे परफॉर्म सिखाती हूँ तो जो अकेडमी में सिखाती हूँ उसके आगे नेक्स्ट भी सिखाती हूँ, तो सब कुछ सीखने को मिलता है। हाउ टू टैकल अटैक्स, अगेन हर अलग अलग सिचुएशंस हैं, किसी ने आपके पीछे से आँख पे हाथ रख दिया है तो, और या फिर क्लोरोफॉर्म सुंघा दिया है, या फिर आपको पीछे से ग्रैब कर लिया है, हर सिचुएशन का अलग अलग तोड़ है, अलग अलग सिचुएशन सॉरी सल्यूशन है। तो हर अटैक का डिफेंस पे भी आता है, किसी को आपको जवाब देना है तो ज़रूरी नहीं है कि आप मार के जवाब दो, वहाँ अगर चिल्लाने से काम हो रहा है और अगर आपने मान लो कोई बेल्ट भी पहनी हो, बेल्ट निकाल के मारना हो तो डू इट। नहीं, अगर आप सेल्फ डिफेंस में कर रहे हैं तो ऐसी कोई लीगल एक्शन नहीं है, पर आपको आपको अपना पॉइंट प्रूव करना आना चाहिए। और हाँ, पेरेंट्स को या टीचर्स को या जिन पे आप ट्रस्ट करते हैं उनके साथ जरूर आप कंप्लेन जरूर करवाएं अगर बहुत ज्यादा हो रहा है आपके साथ मिसबिहेवियर। यस, ऑनलाइन ट्रेनिंग, ओके, वी हैव अ जूम कॉल सेशन एवरी, टाइमिंग्स आर 4 to 5 PM ऑन जूम कॉल, जहाँ पे हमारे जो भी प्रॉप्स हैं, पंचिंग बैग्स हैं और जो और भी प्रॉप्स हैं, इक्विपमेंट्स हैं, उनके साथ हम लोग इवनिंग में एक हमारा बैच चल रहा है और वाया जूम कॉल वी कनेक्ट देयर पीपल फ्रॉम दिल्ली, मुंबई, जयपुर, फ्रॉम डिफरेंट स्टेट सिटीज, सो वो लोग सीखते हैं। सो यू कैन कॉन्टैक्ट ऑन माई नंबर एंड वील शेयर यू द डिटेल्स। करेक्ट वे ऑफ एल्बो स्ट्राइक, सी बहुत से लोग हैं जो हिट करते हैं आपको, ये जो सेंटर है एल्बो, इससे हिट करना है,
ये दिस वे, और पूरी बॉडी का फोर्स लेके हिट करना है। जब शुरू में आप सीखोगे तो आप ऐसे करोगे या इसे अटैक करोगे। जैसे ही आपका 500 चांसेस हो जाएंगी कंप्लीट, तो आपका धीरे धीरे अपने आप पावर जनरेट होगा, और पावर जनरेट आप पंचिंग बैग पे पंचिंग बैग तक को हिला पाओगे विद योर दिस एल्बो अटैक। दिस विल कम विद प्रैक्टिस ऑफ 500 टाइम्स और 1000 टाइम्स। यस, द ऑर्गेनाइजेशंस जितने भी हैं वो हमें इनवाइट करते हैं अपने सिटीज में, और हम वहाँ जाके वहाँ स्टे करके हम ट्रेनिंग देते हैं, और जिसमें हम आपकी ऑर्गेनाइजेशन पे, आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि मैम और सर वी वांट टू लर्न दिस, ये हमारे लिए काफ़ी आई थिंक एजुकेशन के बाद नेक्स्ट ये आता है, और उस ये दो चीज़ें अगर हमें आ गई तो हम अपने करियर में, स्पेशली गर्ल्स को प्रॉब्लम आती है स्टेप आउट करने में और मिडिल क्लास में आती है, तो आप रिक्वेस्ट करके आप प्रॉपर कैंप ले सकते हैं। What motivated you to choose the career path? See, Saina Nehwal is my favorite, and Saina Nehwal se काफी inspired हूँ, और Mary Kom again, and sports में interest था, but then when I saw Damini case, and मैं social service मेरा वहाँ से start हो गया था, आज से 2012 से मैंने ये इसको properly इस emotional shade को मैंने track पे मैं लेकर आई थी। Pepper spray is helpful, बिल्कुल। Training institute, okay. It's Global Institute of Self Defense and Martial Art. और इसको GOSED में भी बोलते हैं। Google पे if you type Richa Gaur, so उसमें हमारा पूरा number and details। अभी हमारा मिस फेमिना जो बॉम्बे में चैनल है वहाँ पे आर्टिकल आया था, मिस फेमिना आपने नाम सुना ही होगा, जिसमें माय नेम वाज एनलिस्टेड विद मैरी कॉम एंड द फोगाट सिस्टर्स। व्हाट इज द नेम ऑफ योर ट्रेन? ओके, एनी अदर क्वेश्चंस? आई वांटेड टू नो द बेस्ट एंड श्योर वे टू एस्केप फ्रॉम ग्रुप और बफर्स। हाँ, देर आर सम ड्रिल्स जिसमें ग्रुप में आपको अटैक किया जा रहा है और आप नीचे हो और चार पांच जने ऊपर हैं, तो आपको बीच में से निकल के अपनी स्ट्रेंथ लगा के दो जनों को हिट करके मैनिपुलेट करके बीच में से निकलना होता है। ये ड्रिल हम कराते हैं, प्रैक्टिस कराते हैं। फ्लोर पे गर्ल होती है, उसके साथ जो स्टूडेंट्स होते हैं बॉयज़ गर्ल मिक्स, क्योंकि बॉयज़ के साथ प्रैक्टिस अच्छी होती है। ये चाहे आप किसी भी फिजिकल स्पोर्ट्स या किसी की भी प्रैक्टिस करोगे तो आप, आई वॉज लकी कि मेरे पास मेरा ब्रदर भी मार्शल आर्ट प्लेयर है, कोच है, नाउ ही इज इन टू कॉर्पोरेट एज वेल, सो मैं हम दोनों साथ में ही प्रैक्टिस करते थे, इसलिए आई वॉज एबल टू डेवलप मोर वीक पॉइंट एंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ अ गाय और स्ट्रेंथ एंड वीकनेस। सो देर आर सम ड्रिल्स जो हम ट्रेनिंग में कराते हैं टू एस्केप फ्रॉम ग्रुप। What to do when we are kidnapped? If you are kidnapped, it depends कि आपका कौन सा leg खुला है, और या फिर yes one more है तो definitely जिसको I think ये Indian government ने चलाया था, इसमें बहुत applications है जिसमें आपके phone में, आपके smartwatch में और बहुत जगह chips जो हैं वो लगती हैं, और जिसमें आपका navigation आप पकड़ सकते हैं आपके घर वाले, और अगर आपका कोई हैंड या फोर हेड से भी हिट कर सकते हैं, इफ़ योर हैंड्स आर टाइड तो आप फोर हेड से भी सामने वाले को हिट कर सकते हैं। उस टाइम पे ब्रेन काम आता है कि आप कैसे निकलते हैं, स्ट्रेंथ काम नहीं आता व्हेन यू आर किडनैप एंड योर हैंड्स आर टाइड अप। ओके, वी आर क्लोजिंग द क्वेश्चनिंग डाउन नाउ, एंड दैट अनफॉर्चूनेटली ब्रिंग्स अस टू द एंड ऑफ दिस इंटरेस्टिंग सेशन। And on behalf of Ashman Foundation, I would like to take this opportunity to thank our knowledgeable guest, Ms. Richa Kaur ma'am, for sharing her valuable time and words with us. Thank you, ma'am, for this very interesting session, and we do hope to have some more sessions with you in future. Thank you, ma'am. And I would also like to take this opportunity to thank Vijay Aman ma'am for always supporting us and taking time
out of a busy schedule to be here with us. And I would also like to extend my thank you to the wonderful Ashmi Foundation team for working tirelessly behind the scenes to make this event even possible. Lastly, but certainly not the least, I would like to thank the audience, all of you for being so cooperative and interactive. And as all good things need to come to an end, this session also needs to come to an end. So good luck and good night. Bye.